गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, माय नेम इज अमित गोयल, असिस्टेंट प्रोफेसर फ्रॉम अजय कुमार इंजीनियरिंग कॉलेज गाजियाबाद। द सब्जेक्ट इज डिजाइन एनालिसिस ऑफ एल्गोरिथम। द सब्जेक्ट कोड ऑफ द AKTU इज KCS 503। नाउ टुडेज टॉपिक इज बाइनोमियल हीप। बाइनोमियल हीप क्या होता है, वी ट्राई टू अंडरस्टैंड। नाउ इन दिस सेक्शन वी विल डिस्कस द बाइनोमियल हीप। फर्स्ट बिफोर स्टार्ट डिस्कसिंग द टॉपिक, we should first understand some basic terms such as what is heap, heap kya hai, what is min heap, max heap and binomial tree. So before understanding the binomial heap, we should understand the some basic terms. So first, what is a heap? A heap is a complete binary tree, and the binary tree is a tree in which the node can have at most 2 children. So kisi binary tree ke andar jyada se jyada दो चिल्ड्रन उसके हो सकते हैं। और हीप क्या होता है, कंप्लीट बाइनरी ट्री होता है। सो देयर आर टू टाइप्स ऑफ हीप दैट आर डिफाइंड। सो पहला है आपका मिन हीप। मिन हीप के अंदर द वैल्यू ऑफ द पेरेंट नोड शुड बी लेस देन और इक्वल टू द आइदर ऑफ इट्स चिल्ड्रन। तो द वैल्यू ऑफ द पेरेंट नोड वो होगी, कम होगी अपने चिल्ड्रन से। तो मैथमेटिकली द मिन हीप कैन बी डिफाइंड एज अ पेरेंट ऑफ आई इस लेस देन इक्वल टू ए ऑफ आई। तो पेरेंट की जो आपकी वैल्यू है, या तो कम होगी या बराबर होगी अपने आइदर ऑफ द चिल्ड्रन से। नाउ मैक्स हीप, द वैल्यू ऑफ द पेरेंट नोड इज ग्रेटर देन और इक्वल टू इट्स चिल्ड्रन। तो मैक्स हीप के अंदर जो पेरेंट की वैल्यू होगी वो अपने चिल्ड्रन आइदर ऑफ द चिल्ड्रन से, किसी चिल्ड्रन से ज्यादा होगी। तो मैथमेटिकली वी कैन डिफाइन अ पेरेंट ऑफ आई इज ग्रेटर देन इक्वल टू ए ऑफ आई। ठीक है, तो पेरेंट ऑफ आई की वैल्यू जो होगी आपकी, ए ऑफ आई जो होगा आई का पेरेंट, उससे ज्यादा होगी इन द केस ऑफ द मैक्स हीप। टू टर्म्स, मिन हीप एंड मैक्स हीप। नाउ व्हाट इज अ बाइनोमियल ट्री। तो पहले समझते हैं बाइनोमियल ट्री क्या होता है। अ बाइनोमियल ट्री, अच्छा बाइनोमियल ट्री को वी विल डिनोट बाय द BK, विल की इज द डिग्री ऑफ द और बाइनोमियल ट्री। अ बाइनोमियल ट्री BK इज एन ऑर्डर ट्री डिफाइंड रिकर्सिवली, where k is defined as the order of the binomial tree. तो किसी BK के अंदर k क्या होगा, उसका एक order होगा, अरे order tree होगा आपका 1, 2, 3, 4 की form में। कैसे, if the binomial tree is represented as B0, then the tree consists of a single node. तो B0 कैसा tree होगा आपका, इसके अंदर एक ही आपकी node होगी। So this is called B0 having the single node. So in general terms, BK consists of two binomial trees. कोई भी BK जो होगा आपका दो binomial trees से मिलकर बना होगा, that is 2BK-1. Okay? And that are linked together in which one tree becomes the left subtree of another binomial tree. Now try to understand. So we can understand it with the example. If B0 is there where the value of K is 0, there would exist only one node in the tree. Only B0 is the only node in B0. If B1 is there where the value of K is 1, so therefore there would be two binomial trees of BK-1, that is B0, in which one B0 becomes the left subtree of another B0. So here we can see this is B0, this is one B0, this is another B0. So by collecting two B0s, we will have the one B1, and the second B0 is the left subtree of the first B0. If the value of k is 2, that is B2, therefore there would be two binomial trees of B1. So it is B2 and it will have 2BK-1, that is 2B-1, B2-1, so it will have 2B1 like this. So that one B1 will be connected to the another B1.
in this way. So here we can see this is one V1 and this is another V1, which is the left, this is connected to the left side of the that particular V1. So 2 V1 will form the 1 V2. If it is V3, where the value of K is 3, therefore there would be 2 binomial trees of V2, in which 1 V2 becomes the left subtree of another V2. So here we can see this is 1 V2, this is 1 V2, this is another V2. Okay, and that second V2 is connected to the left side of the first V2, forming the V3. Okay, so this is V3. So this is the way how we can form the binomial tree. Now we try to understand what is a binomial heap. A binomial heap can be defined as the collection of binomial trees that satisfies the heap properties. तो heap property क्या होगी यहाँ पे, कि वो आपको क्या होगा, मीन हीप होगा. यहाँ पे इसके अंदर हम binomial heap बनाएंगे, वो मीन हीप प्रॉपर्टी को फॉलो करेंगे. और मीन हीप प्रॉपर्टी क्या कहती है, द मीन हीप इज अ हीप इन विच ईच नोड हैज अ वैल्यू लेसर देन द वैल्यू ऑफ इट्स चाइल्ड नोड. मेनली binomial heap इज यूज टू इम्प्लीमेंट अ प्रायोरिटी क्यू. तो binomial heap का यूज क्या करते हैं, प्रायोरिटी क्यू के अंदर करते हैं. और मीन हीप के अंदर जो आपकी वैल्यू होगी, पीरियड की वैल्यू, वो अपने आइदर ऑफ द चिल्ड्रन से या तो छोटी होगी या बराबर हो सकती है, जो हमने पहले मैथमेटिकली देखा था. नाउ इट इज एन एक्सटेंशन ऑफ बाइनरी हीप दैट गिव्स फास्टर मर्ज और यूनियन ऑपरेशंस अलोंग विद द अदर ऑपरेशंस प्रोवाइडेड बाय द बाइनरी हीप. सो ये आपका बाइनरी हीप एक्सटेंशन है, आपका मिनी हीप, मैक्स हीप जो आप, और इसके अंदर आपका फास्टर मर्ज और यूनियन ऑपरेशंस वी कैन परफॉर्म. नाउ व्हाट इज बाइनोमियल हीप. A binomial heap can be defined as the collection of binomial trees that satisfies the heap properties. That is the mini heap property. So, have a mini heap property को use करेंगे. The mini heap is a heap in which each node has a value lesser than the value of its child node. So, mainly binomial heap is used to implement a priority queue. तो वो तुमने यहाँ भी देखा था. Now, we'll discuss the properties of the binomial heap. Binomial heap की properties क्या क्या है? So we have the 4 properties of the binomial heap, right? So first property is there are 2^k nodes. So किसी भी आपका binomial heap के अंदर 2^k nodes होंगी. Number 2, the height of the tree is k. Tree की height कितनी होगी? K होगी. There are exactly kci nodes at depth for i equals to 0, 1, 2 and up to k. तो KCI नंबर ऑफ नोड्स होंगी आपकी किसी पर्टिकुलर डेप्थ के ऊपर. वेयर आई इज द डेप्थ. 4 डिग्रीज द रूट हैज डिग्री K व्हिच इज ग्रेटर देन दैट ऑफ एनी अदर नोड. तो जो रूट होगा उसकी डिग्री सबसे ज्यादा होगी, मैक्सिमम होगी, बाकी इसकी जितनी भी नोड होंगी उससे ज्यादा. तो मैक्सिमम डिग्री किसकी होगी, बाइनोमियल हीप के अंदर इसके रूट की होगी. सो दीज आर द 4 प्रॉपर्टीज. Now every binomial tree in the heap must follow the mini property as I discussed. That is the key of a node is greater than or equal to the key of its parent. The point number 2, for any non-negative integer k, there should be at least one binomial tree in a heap where root has degree k. The first property of the heap ensures that the mean heap properties hold throughout the heap. तो जैसे जैसे हमारी heap आपकी बढ़ती रहेगी, वो आपका mean heap property को follow करते रहेगा और अपनी जो nodes होंगी उसको हिसाब से arrange होते रहेंगे वो. Whereas the second property listed above ensures that a binary tree with n nodes should have at most 1+log(n)^2 binomial trees. Here log 2 is the binary logarithm. Now we can understand the properties listed above with the help of an example. तो जो भी हमने अभी इसकी properties देखी वो example से हम समझते हैं.
ये एक हीट बना हुआ है यहां पर, इसके अंदर इस हीट के अंदर एक ये क्या है, एक ये बी जीरो है, एक ये बी टू है, कलेक्टिवली एक बी टू है हमारे पास और एक ये बी थ्री है, बी थ्री। तो ये तीन नोड्स मिलके आपका ये तीन बाइनोमियल ट्री मिलके एक ही बना रहे हैं, दिस इज द हेड ऑफ द बाइनोमियल हीप। तो द अबव फिगर हैज थ्री बाइनोमियल ट्रीज, दैट इज बी जीरो दिस वन, बी टू दिस पर्टिकुलर एंड बी थ्री दिस वन। द अबव ऑल थ्री बाइनोमियल ट्रीज सेटिस्फाई द मिनी प्रॉपर्टी, मिनी प्रॉपर्टी का दी कि रूट नोड जो होगी आपकी वो अपने चिल्ड्रन से छोटी होगी, लेसर होगी या इक्वल हो सकती है। तो हियर वी कैन सी यहां पे सारी की ये वैल्यूज की क्या, वन रूट नोड की सारी वैल्यूज से बड़ी है, इसकी बात करें तो इसकी वैल्यू चिल्ड्रन की वैल्यू बड़ी है, इसकी वैल्यू छोटी है। सिमिलरली हियर वी कैन सी एनी वेयर दिस इज लेसर देन 27, 11 is lesser 27. Now 8 is lesser than 11 and 17. 14 is lesser than 38, and 6 is lesser than 8, 14 and 29. So throughout the heap, it will maintain the mini property, right? So the above three binomial trees satisfy the mini heap's property, as all the nodes have a smaller value than the child nodes. So the above figure also satisfies the second property of the binomial heap. For example, if we consider the value of k as 3, we can observe in the above figure that binomial tree of degree 3 exists in a heap. So B3 यहाँ पे क्या आपका value of k is 3, यहाँ पे आप देख सकते हो तीन आपके binomial tree of degree 3 exist. बाइनोमियल ट्री ऑफ डिग्री 3 का आप यहां पे एग्जिस्ट होगा आपका, क्योंकि ये है हमारा। द बाइनोमियल हीप आर एंड द बाइनरी रिप्रेजेंटेशन ऑफ अ नंबर, तो आपके पास कोई नंबर ऑफ नोड्स है तो उसमें कितने आपके बाइनोमियल ट्री होंगे और उनका क्या क्या ऑर्डर होगा वो हम कैलकुलेट कर सकते हैं। इट इज वेरी सिंपल वे, अ बाइनोमियल हीप विद एन नोड्स कंसिस्ट द बाइनोमियल ट्रीज equal to the number of set bits in the binary representation of n. यानी कहने का मतलब क्या है यहां पर कि कोई भी नंबर आपका n है उसको हम बाइनरी के अंदर रिप्रेजेंट कर लेंगे। सपोज यू वॉन्ट टू क्रिएट द बाइनोमियल ट्री, बाइनोमियल हीप ऑफ n नोड्स दैट कैन बी सिंपली डिफाइंड बाय द बाइनरी नंबर ऑफ n. एग्जाम्पल समझते हैं, यू वॉन्ट टू क्रिएट द बाइनोमियल हीप ऑफ 13 नोड्स, so the binary form of 13 is 1101. What is the binary equivalent of 13? This is number is decimal and which is equal to 1101 in binary format. So we start numbering from the rightmost digit. So यहाँ से शुरू करना है, right side से इसको शुरू करेंगे. We can observe that 1 is available at 0, 2 and 3. तो 1 कहाँ कहाँ available है? तो जीरोथ प्लेस पर, सेकंड प्लेस पर एंड थर्ड प्लेस पर। देयरफॉर द बाइनोमियल हीप विद 13 नोड्स विल हैव 1B0, 1B2 एंड 1B3 बाइनोमियल ट्रीज। तो इसमें 13 नोड्स का अगर कोई आपका बाइनोमियल हीप बनेगा तो उसके अंदर एक B0 आएगा, एक B2 आएगा और एक B3 आएगा। ठीक है, तो B0 का मतलब क्या हो गया, B0 will contain one node, B2 will contain 2^2, 4 node, and B3 will contain 2^3, that is 8 nodes, and total will have 13 nodes. So this is the formula or this is the representation by which we can find out the number of binomial trees in a particular and number of nodes.
Now we will try to understand with some another example. Suppose we have to create the binomial heap with 9 nodes. अब इसके अंदर 9 nodes हमारे पास है and we have to calculate the number of B0, B1, B2, B3 and so on. So first what we have to do? We have to write the binary requirement of particular decimal digit. तो 9 का कितना होगा आपका 9 1001 इन द बाइनरी फॉर्मेट. सो 1 कहां कहां पर आया राइट से स्टार्ट करेंगे तो 1 कहां पर आया 0th प्लेस पर और 3rd प्लेस पर आपका आया. सो इन द पर्टिकुलर 9 नोड बाइनोमियल ट्री वी विल हैव 1v0 एंड 1v3. सो देयरफॉर द बाइनरी हीप विल कंटेन द बाइनोमियल ट्री ऑफ 013 डिग्री. सो जो आपका B3 होगा इसमें कितनी नोड्स होंगी 2 की पावर 3 इक्वल टू 8 नोड्स एंड इन B0 2 की पावर 0 इक्वल टू 1 नोड. सो वी विल हैव टोटल 9 नोड्स. किसी भी अगर आपके पास नंबर ऑफ नोड्स है तो आप पता कर सकते हो कि आपके बाइनोमियल ट्री के अंदर किस किस ऑर्डर की कितने कितने ट्री होंगे. ठीक है, नाउ वी विल मूव टू द ऑपरेशंस ऑफ द बाइनोमियल हीप. सो द ऑपरेशन दैट कैन बी वी कैन परफॉर्म ऑन बाइनोमियल हीप आर लिस्टेड ओवर देयर. सो नंबर 1 इज क्रिएटिंग अ बाइनोमियल हीप. बाइनोमियल हीप क्रिएट कर सकते हैं फाइंडिंग द मिनिमम की मिनिमम वैल्यू क्या होगी इस हीप के अंदर. वी कैन फाइंड आउट दैट यूनियन कर सकते हैं दो बाइनोमियल हीप का और मर्जिंग. इंसर्ट कर सकते हैं एक न्यू नोड को. एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं मिनिमम की को. किसी की वैल्यू डिक्रीज कर सकते हैं एंड वी कैन ऑल्सो डिलीट अ नोड. सो दीज आर द ऑपरेशंस दैट वी कैन परफॉर्म इन द बाइनोमियल हीप. सो नाउ क्रिएटिंग अ बाइनोमियल हीप. सो व्हेन वी गोइंग टू क्रिएट अ बाइनोमियल हीप इट सिंपली टेक्स बिग ऑफ 1 टाइम बिकॉज क्रिएटिंग अ हीप विल क्रिएट द हेड ऑफ द हीप इन विच नो एलिमेंट्स आर अटैच्ड. सो कोई भी न्यू बाइनोमियल हीप को क्रिएट करना है उसमें यू हैव टू जस्ट क्रिएट द हेड ऑफ द हीप. कोई भी आपका उसके अंदर अटैच नहीं होगी हीप. ठीक है, तो उसमें कितना टाइम लगेगा हमें बिगो एक बार ही करनी है तो बिगो 1 टाइम हमारे इसके अंदर टाइम लगेगा. नाउ फाइंडिंग द मिनिमम की एज स्टडीड अबव बाइनोमियल हीप इज द कलेक्शन ऑफ बाइनोमियल ट्रीज एंड एवरी बाइनोमियल ट्री सैटिस्फाइज द मिन हीप प्रॉपर्टी. तो सारे के सारे मिनी प्रॉपर्टी को फॉलो करेंगे तो इसका मतलब क्या होगा. इट मींस दैट द रूट नोड कंटेन्स अ मिनिमम वैल्यू. तो रूट नोड पे सबसे मिनिमम वैल्यू आपकी होगी. देयरफॉर वी ओनली हैव टू कंपेयर द रूट नोड ऑफ ऑल द बाइनोमियल ट्रीज टू फाइंड द मिनिमम की. तो जितने भी रूट नोड पे आपकी रूट लिस्ट के अंदर आपकी नोड होंगी उनको ही कंपेयर करना है. उनमें से कोई एक आपकी मिनिमम की होगी. सो वी कैन फाइंड दैट. नाउ एक्सट्रैक्टिंग द मिनिमम की इट मींस दैट वी हैव टू रिमूव एन एलिमेंट विद द मिनिमम की वैल्यू. एज वी नो इन मिन हीप द रूट एलिमेंट कंटेन्स द मिनिमम की वैल्यू. सो वी हैव टू कंपेयर द की वैल्यूज ऑफ द रूट नोड ऑफ ऑल द बाइनोमियल ट्रीज. तो सबका कंपेयर करेंगे और हमें मिल जाएगा और आफ्टर दैट वी कैन एक्सट्रैक्ट द मिनिमम की फ्रॉम द हीप. नाउ उसको एक एग्जाम्पल समझते हैं. सपोज दिस इज द हीप. In this particular heap, we have 7 nodes are there. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 7 nodes are there. So in the 7 nodes, if we make the binary representation of 7, we will have 0, 1, 1, 1. So we will have 1B0. This is 1B0. 1B1. Here we have 1B1. And 1B2. So here we have 1B2. Right? So we are going to extract the minimum key. So just we have to compare the root list. So we have in the root list we have 3 values 12, 7, and 15. So now compare the key values of the root node of the binomial tree in the above heap. So 12, 7, and 15 are the key values of the root node in the above heap. In which 7 is minimum. We will compare that 7 is the minimum key.
therefore we have to remove the node 7 from the tree. So node 7 को हमें रिमूव करना है. Now we are going to remove this the minimum value. जिसको रिमूव कर देंगे तो क्या होगा, ये 25 आपका रूट लिस्ट में चला जाएगा इस तरीके से. After merging of the 25 in the root list, it becomes B0. और दो B0 तो होंगे नहीं, तो क्या करेंगे, it will form the 2, B0 will form 1B1. अब 1B1 कैसे बनेगा, ये that will compare B0 having, first B0 having value 12, second B0 is having value 25. तो जो बड़ी वैल्यू होगी वो छोटे वाले के, तो that particular value will come over here. Like this. So here we can see the result. So the degree of 12 and node 25 is 0. In the previous one, 0. And the degree of node 15 is 2. Node 15 ki degree kitni hai? 2 hai. Pointer x points to the node 12. Next x points to the node 25. And the sibling of next x. Achha, ye samajhte hai ki this is pointer x. This is next of x and this is called sibling of next of x, right? So पहला जहां पे pointer आपको move कर रहा है that is called x, उसके वाला आगे वाला next of x, उसके वाला sibling of next of x, ठीक है? So the pointer x points to node 12. Next of x points to the 25 and sibling of next x points to the node 15. Here we can see x किसे point कर रहा है 12 को, next of x किसे point कर रहा है 25 को, और sibling of next of x point कर रहा है 15 को. Since the degree of x is equal to the degree of next of x but not equal to the degree of sibling of next of x, तो इन दोनों की degree same है, इसकी अलग है. जब इसकी अलग होती है तो ये जो बड़े वाली की होती है यहां से हटती है एंड इसका लेफ्ट चाइल्ड बन जाती है. सो द डिग्री ऑफ एक्स इज इक्वल टू द डिग्री ऑफ नेक्स्ट एक्स बट नॉट इक्वल टू द डिग्री ऑफ सिबलिंग ऑफ नेक्स्ट एक्स. सो वैल्यू ऑफ पॉइंटर एक्स इज लेस देन द पॉइंटर ऑफ नेक्स्ट एक्स, सो द नोड 25 विल बी रिमूव्ड एंड अटैच्ड टू नोड 12. यहां से ट्री रिमूव होके ये बन जाएगा. नाउ द डिग्री ऑफ 12 इज चेंज टू 1. पहले 12 की डिग्री 1 थी, अब इसकी डिग्री पहले 0 थी, अब इसकी डिग्री कितनी हो गई, 1 हो गई. सो द अबव हीप इज द फाइनल हीप आफ्टर एक्सट्रैक्टिंग द मिनिमम की, ठीक है? तो इनिशियली ये था, यहां पर हमने फाइंड किया मिनिमम, रूट लिस्ट से फाइंड किया, 7 मिला, देन वी विल रिमूव दैट पर्टिकुलर वैल्यू 7. जब 7 हमने रिमूव कर दिया तो ये 25 रूट लिस्ट में चला गया. नाउ वी विल कंपेयर ऑल द वैल्यूज x ऑफ नेक्स्ट ऑफ x एंड सिबलिंग ऑफ नेक्स्ट ऑफ x. ये वैल्यू छोटी थी नेक्स्ट ऑफ एक्स की, तो इसका लेफ्ट चाइल्ड बन गई एंड दिस इज द फाइनल आंसर, राइट? नाउ डिक्रीज आपकी, अब किसी वैल्यू को मैं डिक्रीज करना है तो कैसे करेंगे. वंस द वैल्यू ऑफ की इज डिक्रीज्ड इट माइट बी स्मॉलर देन इट्स पेरेंट की वैल्यू, दैट रिजल्ट्स इन द वायोलेशन ऑफ द मिनिमम प्रॉपर्टी. अगर किसी वैल्यू को हम डिक्रीज कर देते हैं, ठीक है, तो जैसे सपोज करो 45 की जगह हमने 25 कर दिया, वैल्यूज को डिक्रीज कर दी, इस वाले पर्टिकुलर नोड की वैल्यू हमने डिक्रीज कर दी, तो मिनिमम की प्रॉपर्टी तो हमारी वैलिड हो गई, बट वी हैव टू मेंटेन, राइट? सो इफ सच केस अकर्स आफ्टर डिक्रीजिंग द की, द एक्सचेंज, देन एक्सचेंज द एलिमेंट विद इट्स पेरेंट. हम पेरेंट से करेंगे, ग्रैंड पेरेंट से करेंगे, उसके ऊपर करेंगे, और कब तक करते रहेंगे, जब तक ये मिनिमम की प्रॉपर्टी को होल्ड नहीं कर लेता है. ओके, सो अंटिल द मिनिमम प्रॉपर्टी सेटिस्फाइड. Now let us understand the process of decreasing a key. क्या समझते हैं इस एग्जाम्पल से. Now decrease that particular value 45 by 7. इस 45 को मुझे 7 से डिक्रीज करना है, तो मैंने क्या किया, 45 को जगह 7 लगा दिया यहां पर. अब 7 आने के बाद ये वैल्यू 30 से छोटी थी, तो मिनिमम की प्रॉपर्टी को ये होल्ड नहीं कर रही है, तो उसको मैं मेंटेन करना पड़ेगा. तो क्या करेंगे, वी विल कंपेयर 7 एंड 30. If it is the 7 is less than the value of x is less than the value of parent of x, we will exchange that.
सो ये एक्सचेंज होगा आपका, ठीक है। तो अब ये 30 यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर 7 आ जाएगा और यहाँ पे 30 आ जाएगा। नाउ अगेन विल कंपेयर 7 एंड 8, सो 7 यहां पर आएगा और अब 8 यहां पर आ जाएगा, यहां पर 8 आ जाएगा, ठीक है। नाउ विल कंपेयर 7 एंड 6, इट इज परफेक्टली फाइन, देयर इज नो प्रॉब्लम। तो 7 यहीं पर आएगा और आपका 6 अपनी जगह पर आएगा। सो आफ्टर डिक्रीजिंग द की द मीनिंग ऑफ द अबव वी विश वायलेटेड, नाउ कंपेयर 7 विद इट्स पेरेंट 30 एंड एज इट इज लेसर देन द पेरेंट, सेव 7 एंड 30। आफ्टर सॉल्विंग वी विल हैव बी सी जो कि हमने अभी देखा था। अगेन कंपेयर 7 एंड 8, इट इज लेसर देन पेरेंट, सो अगेन वी विल सेव 7 एंड 8। अगेन वी कंपेयर 7 एंड 6, नो प्रॉब्लम। नाउ द मिनी प्रॉपर्टी ऑफ द अबव हीप इज सैटिस्फाइड, सो द अबव हीप इज द फाइनल हीप आफ्टर डिक्रीजिंग द की। दिस इज द फाइनल आंसर आफ्टर डिक्रीजिंग द की। नाउ डिलीटिंग अ नोड फ्रॉम हीप, सो टू डिलीट अ नोड फ्रॉम हीप, अगर कोई हमें हीप से कोई नोड को डिलीट करना है तो क्या करना होगा। टू डिलीट अ नोड फ्रॉम द हीप, फर्स्ट वी हैव टू डिक्रीज इट्स की टू नेगेटिव इंफिनिटी। तो जिसको भी डिक्रीज करना होगा हमें, जिसको भी डिलीट करना होगा उसकी वैल्यू माइनस इंफिनिटी हम कर देंगे, एंड देन डिलीट द मिनिमम इन द हीप। नाउ वी विल सी हाउ टू डिलीट अ नोड विद द हेल्प ऑफ एन एग्जांपल। नाउ कंसीडर द बिलो हीप एंड सपोज वी वांट टू डिलीट द वैल्यू 41 को, उसको डिलीट करना है मुझे। तो क्या करेंगे हम, फर्स्ट वी विल चेंज द वैल्यू ऑफ द दैट पर्टिकुलर की विच वॉज वी आर गोइंग टू डिलीट टू माइनस इंफिनिटी। तो ये हमने माइनस इंफिनिटी रिप्लेस कर देंगे, फर्स्ट रिप्लेस द नोट विद नेगेटिव इंफिनिटी और माइनस इंफिनिटी। नाउ स्वैप विल कंपेयर, बिकॉज अब यहां पे हीप की प्रॉपर्टी वॉलेट हो रही है, तो क्या करेंगे विल कंपेयर दैट। सो कंपेयर करेंगे तो माइनस इंफिनिटी इज लेस देन 28, सो इट विल एक्सचेंज द वैल्यू, ये वैल्यू आपकी एक्सचेंज हो जाएगी। अगेन माइनस 8 माइनस इंफिनिटी विल कंपेयर 15, तो ये वैल्यू आपकी यहां पर चली जाएगी। तो हियर वी विल हैव 15 एंड हियर वी विल हैव माइनस इंफिनिटी एंड वी हैव टू रिमूव दैट माइनस इंफिनिटी। सो व्हाट विल हैपन दैट 28, तो 15 एंड 28 विल गो देयर एंड ये 33 होगा। अब इसका रूट पेरेंट तो है नहीं कोई, तो दैट विल मर्ज इन द रूट लिस्ट। तो ये आपका जो 33 है ये आपका यहां पर आ जाएगा इस तरीके से, ठीक है। तो 12 7 25 हेयर, 15 28 हेयर एंड 33 इज देयर। सो ये 33 जो है ये बी जीरो बन गया था। अब दो बी जीरो तो होंगे नहीं, तो क्या होगा ये कंपेयर करेंगे आप आपस में और ये जो 33 की वैल्यू इसकी ज्यादा है, द 33 विल कम हेयर, राइट। 7 25 इज देयर, 15 28 इज देयर, सो फाइनली वी विल हैव दिस पर्टिकुलर ट्री। सो नाउ वी विल हैव 1 B0 इज ओके, देयर इज नो प्रॉब्लम। नाउ वी विल हैव 2 B1, सो ये 2 B1 क्या करेंगे, दे विल मेंटेन द मिनी प्रॉपर्टी, जो छोटी की वैल्यू होगी वो आपकी आएगी। तो वी विल कंपेयर 7 एंड 15, तो 7 एंड 15 में 15 आपकी बड़ी वैल्यू है, तो बड़ी को एक्सट्रैक्ट करेंगे और इस पूरे के पूरे को यहां से इसको ऐड कर देंगे, आप अटैच कर देंगे इस तरीके से। नाउ वी विल हैव दिस पर्टिकुलर ट्री, सो आफ्टर डिलीटिंग द नोड 41 वी विल हैव दिस पर्टिकुलर ट्री, ओके। नाउ द नेक्स्ट इज यूनियन और मर्जिंग ऑफ 2 बायनोमियल हीप, और यूनियन करना है या मर्जिंग करना है 2 बायनोमियल हीप का, तो कैसे करेंगे। सो मर्जिंग इन अ हीप कैन बी डन by comparing the keys at the root of 2 trees and the root node with the larger key will become the child of the root with a smaller key than the other. So to perform the 2 binomial heaps we have to consider the below cases. तो यहाँ पे हमारे पास 4 cases हमारे पास है, case 1 2 3 4, इनको समझना बहुत जरूरी है अगर merging करनी है तो हमें। तो 3 चीज के अंदर हमारे पास थी, एक तो इसको हम point कर रहे हैं x,
दूसरा था हमारे पास नेक्स्ट ऑफ एक्स, नेक्स्ट ऑफ एक्स, और थर्ड था सिबलिंग ऑफ नेक्स्ट ऑफ एक्स, सिबलिंग ऑफ नेक्स्ट ऑफ एक्स। तो केस वन क्या कहता है हमारा, इफ डिग्री ऑफ एक्स इज नॉट इक्वल टू डिग्री ऑफ नेक्स्ट ऑफ एक्स देन मूव पॉइंटर अहेड, अगर इक्वल नहीं है तो उसको आगे कर देंगे। सेकंड केस क्या कहता है, इफ डिग्री ऑफ एक्स इज इक्वल टू डिग्री ऑफ नेक्स्ट ऑफ एक्स इक्वल टू डिग्री ऑफ सिबलिंग ऑफ नेक्स्ट ऑफ एक्स, अगर तीनों की डिग्री सेम है तो भी इस पॉइंटर को आगे मूव करेंगे। आगे कब नहीं करेंगे, केस थ्री और फोर के अंदर। तो अगर डिग्री ऑफ एक्स इज इक्वल टू डिग्री ऑफ नेक्स्ट ऑफ एक्स, एक्स की डिग्री नेक्स्ट एक्स से इक्वल है बट नॉट इक्वल टू डिग्री ऑफ सिबलिंग ऑफ नेक्स्ट ऑफ एक्स, ठीक है, तो दोनों के यहां पे ये है, चेक करना है। एंड की ऑफ एक्स इज लेस देन की ऑफ नेक्स्ट ऑफ एक्स, तो की ऑफ एक्स जो होती है भाई, इसको पॉइंटर पॉइंट कर रहा था, उसकी वैल्यू कम है, तो क्या करेंगे, रिमूव नेक्स्ट ऑफ एक्स को रिमूव करेंगे और एक्स से अटैच कर देंगे। फोर्थ केस के अंदर डिग्री ऑफ एक्स तो इक्वल टू है नेक्स्ट ऑफ एक्स के, बट इक्वल नहीं है डिग्री ऑफ सिबलिंग ऑफ नेक्स्ट ऑफ एक्स के, और की एक्स की वैल्यू ज्यादा है, तो क्या करेंगे, एक्स को रिमूव करेंगे, देन रिमूव एक्स फ्रॉम द रूट एंड अटैच टू द नेक्स्ट ऑफ एक्स। तो दीज आर द फोर केसेस बाय विच वी कैन मर्ज टू बायनोमियल हीप। सो वी हैव टू हीप्स आर देयर, एक हीप आपकी ये है, एक हीप आपकी ये है, इन दोनों को मर्ज करेंगे हम। जब मर्ज करेंगे क्या होगा, आपका पहले 12 है, फिर 18 यहाँ पर कहीं आ जाएगा, फिर 7 25 327 यहाँ पे कहीं आ जाएगा, फिर ये आपका डिग्री 2 का है, और ये डिग्री का ये यहाँ कहीं आ जाएगा, तो ये कुछ इस तरीके से आपका ये आएगा। लेकिन इसके अंदर क्या हो रहा है, मिनिमम की प्रॉपर्टी इसकी वैलिड हो रही है, तो क्या करेगा ये चेक करेगा कौन सा केस के थ्रू, ये एक्स है, ये नेक्स्ट ऑफ एक्स है, ये सिबलिंग ऑफ नेक्स्ट ऑफ एक्स है। तो पहला क्या है, एक्स इक्वल्स टू नेक्स्ट ऑफ एक्स, ये वैल्यू कैसी है, डिग्री दोनों की सेम है बट सिबलिंग ऑफ नेक्स्ट ऑफ एक्स से डिग्री से इक्वल नहीं है, ठीक है, और ये वाली पहली वैल्यू ज्यादा है, एक्स की वैल्यू ज्यादा है, तो केस थ्री लगेगा, और जब केस थ्री लगता है क्या होगा कि नेक्स्ट ऑफ एक्स को रिमूव करेंगे और इसके साथ अटैच कर देंगे, इसको यहां से हटाएंगे और यहां पे इसको अटैच कर देंगे, तो ये कुछ ऐसा बन जाएगा हमारे पास। अब ये नेक्स्ट एक्स है, ये नेक्स्ट ऑफ एक्स है, और ये क्या है आपका सिबलिंग ऑफ नेक्स्ट ऑफ एक्स, तीनों की डिग्री सेम है, तीनों की डिग्री सेम है, तो क्या करेंगे केस टू लगाएंगे और पॉइंटर आपका यहां से आ जाएगा यहां पर। अब ये बन गया एक्स, यू का प्रीवियस एक्स, यू का नेक्स्ट ऑफ एक्स, तो एक्स और नेक्स्ट ऑफ एक्स की डिग्री सेम है और सिबलिंग की डिग्री ज्यादा है, यानी कि इसके इक्वल नहीं है, ठीक है, और सेवन की वैल्यू जो एक्स की वैल्यू कितनी है ज्यादा है नेक्स्ट ऑफ एक्स से, तो लगेगा केस फोर, उसमें क्या होता है आपका एक्स को रिमूव करेंगे और इसको थ्री के साथ यहां पे अटैच कर देंगे इस तरीके से, यहां से इसको रिमूव कर देंगे, ठीक है, तो ये कुछ इस तरह से बन जाएगा आपका। अब ये एक्स है, ये नेक्स्ट ऑफ एक्स है, यहां पर दोनों की डिग्री सेम है, टू टू डिग्री है दोनों की, बस डिग्री ऑफ सिबलिंग ऑफ नेक्स्ट ऑफ एक्स नहीं है, तो क्या होगा आपका आइदर केस टू और थ्री लगेगा, एक्स की वैल्यू क्योंकि नेक्स्ट ऑफ एक्स से कम है तो केस थ्री लगेगा, और केस थ्री के अंदर इस पूरे को यहां से कट करेंगे और इसको यहां पे ऐड कर देंगे इसको, तो 15 विल कम हेयर, 33, 28 एंड 41, ये कुछ इस तरह से बन जाएगा आपका, ये बन जाएगा। फिर ये एक्स है, ये आपका नेक्स्ट ऑफ एक्स है, ठीक है, तो दोनों की डिग्री आपकी सेम नहीं है तो पॉइंटर मूव आगे करेगा यहां पर, इसके आगे कुछ नहीं है, तो ये दिस इज द फाइनल ट्री। ओके, सो दीज आर द पॉइंट्स, दीज आर द ऑपरेशंस दैट वी हैव कवर्ड इन द टुडेज वीडियो, क्रिएटिंग अ बायनोमियल हीप, फाइंडिंग मिनिमम की, यूनिंग, मर्जिंग, इंसर्शन अ नोड, एक्सट्रैक्टिंग मिनिमम की, डिक्रीज अ की, डिलीटिंग अ नोड, ठीक है, तो इंसर्टिंग इंसर्शन ऑफ अ न्यू नोड इसमें नहीं हो पाया, दैट वी विल कवर इन द सम अदर लेक्चर। थैंक यू वेरी मच।